आज हमारे पास आता है एक हेडलाइट जो जल नहीं रहा था। खोल के देखा तो बोर्ड ओके दिखाई दे रहा था। स्विच को टेस्ट किया तो स्विच खराब हो गया। स्विच को जल्दी से खोल लेते आयरन की मदद से। सेम ऐसा ही एक स्विच लेंगे और बोर्ड में लगा के सोल्ड कर देंगे। स्विच लगाने के बाद बोर्ड को हम स्क्रू ड्राइवर से टाइट कर लेंगे। लाइट हमारा अच्छी तरह से जल रहा है। अब इसको पैक कर लेंगे। बैटरी को बिठा लेंगे, बैक कवर को टाइट कर लेंगे। लाइट हमारा अच्छे से जल रहा है। लाइक कर दो एक।